तो नमस्कार। माई सेल्फ डॉक्टर आरबी दीक्षित अपने यूट्यूब चैनल पे आपका स्वागत करता हूँ। दोस्तों, आज हम बात करते हैं सांस लेते वक्त साई साई की आवाज़ आना, छाती में दर्द होता है तो होम्योपैथी की सबसे बेहतरीन दवा आर्सेनिक एल्बम 30। आप इसको 1 हफ्ते लीजिए, 5 बजे सुबह, 5 बजे दोपहर को, 5 बजे शाम को। आपको काफ़ी आराम मिलेगा और बीमारी जड़ से ठीक हो जाएगी। दोस्तों, अगर अभी तक हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ आपसे रिक्वेस्ट है, चैनल को सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए और शेयर करना बिल्कुल मत भूलिएगा। धन्यवाद।